अस्सलाम वालेकुम। बेचैन हो, परेशान हो, बीमार हो, दिल को सुकून नहीं मिल रहा हो, गुस्सा हो तो सिर्फ़ और सिर्फ़ उस रब को याद करो जिसने तुम्हें पैदा किया। वही है जो तुम्हें इन सब बेचैनियों से निकाल कर सुकून में ले आता है। इसलिए हर हाल में अपने रब का शुक्र अदा करो, क्योंकि उसी ने तुम्हें अंधेरों में डाला है और फिर अंधेरों से निकाल कर तुम्हें रोशनी में ले आना उसी का काम है, ताकि तुम हमेशा शुक्र अदा करते रहो। अल्लाह से मोहब्बत इंसान को दोनों जहां की खुशियाँ और सुकून नसीब करती है।